بسم الرحمن बसमिल्लर नून आला रसूल कर कर करीम अलकुम प्यारे दोस्तोंफ़े चैनल में आपको खुश आमदी मेरा नाम मोहम्मद एहसानल सज्जाद है और सिलसिले सैरतनबी सल वसम की इस वीडियो में हम नबी करीम सल वम के जद अब्द मनाफ़ और उनकी औलाद बिलखसूस बन व नोफल बिन अब्द मनाफ़ पर बात करेंगे जो क्रैश के मशहूर सरदार मतयम बिन अदी का कबीला और ख़ानदान था दोस्तों आपद मनाफ़ बिन कु नबी करीन सल्ला वसलम के परदादा हाशिम के वालद और अब्दुलमलब के दादा थे इनका असल नाम मुगैरा था लेकिन आपद मनाफ़ के नाम से ज़्यादा मशहूर हुए ये अपने वालद खुसई बिन कलाब की ज़िंदगी में ही कौम के रईस और सरदार की हसीियत को पहुँच गए और तमाम क्रैश में शहरा आफाक हो गए खुसई की वफात के बाद मक्का की सरदारी इन्हीं ने संभाली लेकिन खुशई ने अपनी वसीयत में मक्का की रियासत के तमाम अहम मनासिब अपने बड़े बेटे आब्दार के सपुर कर दिए थे जैसा कि मैं पहले की वीडियोस में भी अर्ज कर चुका चुनाचे भाइयों की ज़िंदगी में तो बाप यानी खसई की वसीयत काबिल अमल रही लेकिन इनके जाने के बाद बनु अब्द मनाफ और बनु अब्दार के दरमियान इन मनासिब के हसूल के लिए झगड़ा हो गया और तमाम कुरैश दो हिस्सों में तकसीम हो गए चुनाचे कुरैश के पांच खानदान बनु अब्द मनाफ के हलीफ हो गए और पांच खानदान बनु अब्देदार के हामी ठहरे बिल आख़िर तय यह हुआ कि सिकाया और रफादा के मुनासिब बनु अब्द मनाफ़ को दे दिए जाए जबकि लिवा हिजाबा और दारुन नदवा बनु अब्देदार ही के पास रहे इस तरह ये मसला हल हुआ और क्रैश आपस की एक खूनी जंग से बाल बाल बच गए दो सौ मशहूर रिवायात के मुताबिक अब्द मनाफ़ ने दो शादियाँ की जिनमें एक बनु सलेम की खातून आतका बिनते मुर्रा से जिनसे उनके बेटे हाशिम, अब्द शम्स और मुतलब पैदा हुए जबकि दूसरी शादी बनु माजिन कबीले की खातून वाकदा बिनते अबी अदी से की जिससे अब्द मनाफ का बेटा नौफल बिन अब्द मनाफ़ पैदा हुआ इनमें हर एक बेटे से बनु अब्द मनाफ़ की अलग, अलग अलग शाखें वजूद में आईं इस वीडियो में सिर्फ मैं बनु नौफल बिन عبد मनाफ़ पर बात करूंगा, जबकि बाकी शाखों पर इन आने वाली वीडियोस में बात करेंगे दोस्तों नौफल बिन अब्द मनाफ ने जिसकी औलाद बनु नौफल कहलाई कई शादियाँ खीं जिनसे उसकी कई औलाद हुई उनमें सबसे मशहूर उसके बेटे आदि बिन नौफ़ल आमर बिन नौफल और आमिर बिन नौफल हुए इस्लाम के जहूर से कबल इनका सरदार मोतम बिन अदी बिन नौफ़ल था जिसने जंग फिजार में अपने कबीले की क्यादत की ये उन छः लोगों में से एक था जिन्होंने बनु हाशिम और बनु मुतलब के ख़िलाफ़ होने वाले तारीखी बायकॉट का सहीफा चाक किया था इस्लाम का ज़माना भी पाया लेकिन मुशर्रफ ब इस्लाम ना हुआ और गजवा बदर से कबल हालत कुफर ही में मरा सन दस नबे में जब नबी करीम सलील वसल्लम के चचा अबू तालिब वफात पा गए तो क्रैश आप के खिलाफ बहुत दलेर हो गए और इस कदर शदीद अजियतें पहुँचाईं कि जिनके मतलब वह अबू तालब की ज़िंदगी में सोच भी न सकते थे इसी वजह से नबी करीम अलैहि वसल्लम ताइफ की तरफ रवाना हो गए कि शायद वहाँ से कुछ नसरत और हिमायत हासिल हो जाए लेकिन उन्होंने भी बात न मानी और वहाँ से वापसी पर मजबूर कर दिया ऐसे मौके पर मक्का में कोई भी आपको पनाह देने पर राजी न होता था लेकिन जब नबी करीम अलैहि वसल्लम का पैगाम मुतिम बिन अदी के पास पहुंचा, तो ये मुशरिक और काफिर होने के बावजूद महजारबी शराफत और कभी हमीत के जज्बे से मुतासर होकर फ़ौर उठ खड़ा हुआ और आ हज़रत सल्ला वसम के पास पहुँच कर आपको अपने हमरा मक् ले आया नबी करीन सल्ला वसलम मस्जिद हराम में दाखिल हुए और तवाफ़ किया इस दौरान मोतम के बेटे नंगी तलवारें लेकर खाना क़बा के सामने खड़े हो गए और उस वक्त तक आपके साथ रहे जब तक कि आप अपने मकान में न तशरीफ ले गए कुरैश ने जब मुतिम से इस सवसार किया कि उसे आखिर मोहम्मद से क्या वास्ता तो उसने जवाब दिया कि वास्ता तो मुझे कुछ नहीं लेकिन मैं मोहम्मद अलैहि वसल्लम का हिमायती हूँ और जब तक वो मेरी हिमायत में है कोई नज़र भर कर उनको देख भी नहीं सकता इस पर कुरैश खामोश हो गए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोतम बिन अदी के इस हुसन सलूक को कभी फरामोश न फरमाया <दो> चनाचे गजव बदर के बाद जब कुफ़ार मक्का की एक बड़ी तादाद कैद होकर आई और बाज़ कैदियों की रिहाई के लिए मोतम बिन अदी के बेटे हजरत जुबैर बिन मोतम जो अभी तक मुसलमान नहीं हुए थे आप सल्ला वसलम की खिदमत में हाजिर हुए तो आपने फरमाया कि आज अगर मोतम बिन अदी ज़िंदा होता और वो मुझसे इन नापाक लोगों के बारे में गुफ्तू करता तो मैं इन्हें सिर्फ़ उसकी खातिर रिहा कर देता दो सो बिन अदी का भाई तयम बिन अदी भी मश्रकिन के सरदारों में से एक बड़ा सरदार था और नबी करीम सल्ला वसम को जुटलाने वालों में से एक था उसे गजवे बदर में आपके चचा हजरत हमज़ा बिन अब्दुलमतब रज़ी अल्लाह तन ने कत्ल किया गजव बदर के बाद जुबैर बिन मोहम को अपने चचा के कत्ल के इंतकाम की बड़ी फिक्र रहती चुनाचे जब गजव अहद की तैयारियाँ शुरू हुईं तो जुबैर ने अपने एक हबशी ग़ुलाम वाशी बिन हर्ब से कहा कि अगर तुम चचा के इंतकाम में हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब को कत्ल कर दो तो तुम आज़ाद हो आज़ादी का नाम सुनकर वाशी फौरन तैयार हो गया और जंग में मौका पाकर नबी करीम अलैहि वसल्लम के महबूब चचा हजरत हमज़ा रजी अल्लाह तन को बड़ी बेदर्दी से शहीद कर दिया जिसका आप अलैहि वसल्लम को शीद रंज और सदमा हुआ बहराल फतेह मक्का के बाद हज़रत वाशी रज़ी अल्लान ने इस्लाम कबूल कर लिया और जंग यमामा के रोज़ मुसलमा कजाब को कत्ल करके अपने इस फ़ैल की तलाफी करने की कोशिश की उनका ये क़ौल मशहूर है कि मैंने जाहलीत के ज़माने में खैरनास यानि लोगों में सबसे बेहतरीन को कतल किया जबकि इस्लाम लाने के बाद शरुन्नास यानि लोगों में सबसे बदतरीन को कत्ल किया अल्लाह ताली इनकी बख्शिश फरमाए दो सौ बिन अदी के बेटे हजरत ज़ुबैर बिन मोतम रजी अल्लाह तन फतेह मक् से कबल इस्लाम लाए ये भी अपने ज़माने में क्रैश सादात में से थे इल्मलानंसाब के बड़े माहिर माने जाते थे हजरत उमर रजी अल्लाह ताली को जब भी किसी नस्ब की तहकीक की ज़रूरत पेश आती तो हज़रत जुबैर ही से तहकीकत करते थे इनकी वफात एक कौल के मुताबिक सन सतावन हिजरी में हुई इनके बेटों में सबसे मशहूर नाफ़े बिन जुबैर और मोहम्मद बिन जुबैर हैं जिनका शुमार हदीस के सिक्का रावियों में होता है दोस्तों इसके साथ ही मैं आज की वीडियो का अख्ताम करता हूँ उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगली वीडियो तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ अल्लाम वरहमल वर्का